गया अबे यार। अबे नेट्स तो ये कर रहे थे ना यहाँ पे। हाँ डेड। एक वो स्क्वाड का एक बंदा बचा है पर अभी भी। हाँ इधर पहले मेरे को लग स्क्वाड रहा का। है एक और कोई बचा हुआ है। तू रोड साइड भी बोला था एक बंदा। हाँ रोड साइड से साउंड आया था। चुप चुप। बॉट। अबे मुझे लगा वही था बंदा। इस साइड से आया था ना। एक्ट। अबे यहीं कहीं से साउंड आया था। ये देख ये रहा। बॉट था ये भी। बॉट मत। वाइपर टॉक्सिक। तू टॉक्सिक साला। बॉट बोलो। वेरी टॉक्सिक। ए चल गाड़ी पे आजा। हेलो Mortal मोटल Zero ब्रो, आई एम off अ कर दिया रैपर एंड क्या? मेरा नया सॉन्ग आया है। श्योरली दिल से सबको पता नहीं पसंद यार। आएगा। दिल से शाउट आउट मोटल भाई, बिग शाउट आउट टू यू किड बॉय म्यूजिक कतई। राहुल Oh शर्मा, yeah. डू यू ऑल एस2l ये लिव टैक्स है टुगेदर मतलब इन पहले और गोल्ड कैसे लेजेंड वाईटी, सुना थैंक क्या? यू। मोटल भाई अपने बारे में कुछ बताओ अगर टाइम है तो। लव यू भाई, मैं आपका कितना बड़ा फैन हूँ बता नहीं सकता। और एक बार वाइपर और आप दोनों डुओ खेलो कभी। जरूर खेलेंगे भाई, लेकिन बार बार लॉबी आते रहेंगे तो आपको वो देखना पड़ेगा अरे डियो में उल्टा। ओए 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 यार। बे यार ये बहुत कैसे? साला ये बोला अचानक बॉट कैसा प्रकट हो गया? अभी तो इधर स्कोप ही बॉट नहीं किया लॉबी मैं है। बे। बोला ना बॉट लॉबी है। देख खुद ही। बॉट मार रहे हैं सब लोग। हम में से कोई ब्राउन लेवल पे तो नहीं है। इसलिए तो अभी बोल रहा था ओए बंदा, कौन था? वो बॉट। मैं अपने बारे में भाई मैं बताऊं, ठीक है। आई एम हाँ 23 इयर्स ओल्ड। मैंने फादर एग्नेल वाशी से पढ़ाई की है। और उसके बाद मैंने जूनियर कॉलेज भी फादर एग्नेल वाशी से ही किया है। और फिर हमने SIES हो नेरुल गए से फर्स्ट ईयर छुट्टी बीकॉम हो किया गई। है। उसके बाद हम वेला बैठा था और वेला बैठा था बोलता है। कॉम्पिटिटिव वेला बैठा एग्जाम्स था का बोलता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। तैयार, ओए लेकिन हम सुनो कॉम्पिटिटिव पबजी में अटक गया। वाइपर, बोल। हाँ पहले बटन का साइज 200 मैक्स एबिट था ना? माफिया क्या है ये? सुनो पता सुनो, नहीं। तुम्हारा उंगली का साइज बढ़ हाँ? गया, डोंट वरी। अबे रुक ना, बोल हाँ वाइपर। हाँ पता नहीं ब्रो। 100 200 200 मैक्स था ना? 200 250 है अभी। चल हाँ। के चल अब गाड़ी देख। घुमा। अबे गाड़ी यार। घुमा तू, गाड़ी घुमा तू, गाड़ी घुमा। सड़ गया बे, सड़ हमको गया बड़ा बहुत करना है वाला। क्या पूरा बड़ा कहाँ सड़ पे? गया। करना है ब्रो? देख रहे देख, कहाँ पे है? 250 जाएगा देख। ओ हाँ पीछे करके आगे किया। बढ़िया मेरे लिए तो ये। हाँ, अरविंद भाई। पूरा स्क्रीन में आ जाता है। बंदे अच्छा है। रुक जाओ, ये इसकी प्लानिंग करनी होगी हमको। रुक जाओ हम लेफ्ट पे कंपाउंड से लेफ्ट पे कंपाउंड इधर ही से बंदा है, इधर ही बंदा है। गाड़ी ठुकी हुई है, देख एक बार। राइट राइट, लेफ्ट पे आओ। ओए स्पॉन इधर है, बंदा स्पॉन है, है। स्पॉन है। इधर बंदा है, जल्दी आओ। लेफ्ट में ऊपर चलो, ऊपर बंदा बंदा है, है, मर्सी पे ऊपर। चल। अरे इधर ऊपर से गोली चली बोल है। रहा हूँ बे बंदा है। कहाँ? यार, गाड़ी चलो चल रही भाई एक स्क्वाड बार है। में भाई स्क्वाड पूरा है। बॉट जाओ। लॉबी है। देख बॉट बॉट को मार रहा है देखना। ओए, गाड़ी गाड़ी जाना। नहीं नहीं जाएगा भी किधर ये? अबे बग्गी भी लगा इधर देखना। दो स्क्वाड हो सकती है। अबे बंदा इधर रुका पत्थर इधर पे। रुका। आई ये अबे ये इसका बंदा ये लास्ट वही एक बंदा। बंदा, ये लास्ट। एक और इधर छुपा है। अच्छा इनको मार इधर दिया। बंदा है, जल्दी आओ गाइस। बग्गी वाला मार दिया इसने। मेरे घर में होता उसको मार दिया। हाँ क्यों ये मारा? किधर से बच के भागा था भाई? ये शूट का बटन मेरा। कितना डरते हैं ब्रेन। बॉट था बे, बोला तो जाके जा। अरे अबे ये बॉट है अभी घर पे। सुनो वाइपर, हाँ हम पे पानी गिरा अगर, हाँ। हम ओए पे बंदा। अगर पानी गिरा, क्या पानी? मेरे ऊपर बात देगा जो भी है। पानी वानी नहीं गिरना चाहिए, अभी बोल रहे क्या हैं। बोल रहा है बे? नहीं हम बोल यही बोल रहे हैं जो तुम सुन रहे हैं। हम पे पानी का बोतल आया अगर, सब आया था बे। पानी का बोतल नहीं आएगा तेरे पे, वो जो बाल्टी भी आएगा। आएगा। क्या ओए कोई हील कर रहा है। हो गया ब्रो? अच्छा, ये जो भी समझ तुम गया। पानी का प्लानिंग बोतल कर तेरे रहा पे है। क्यों आएगा? नहीं, नहीं, कौन नहीं, प्लानिंग कर रहा है? कुछ भी। मुझे सुन। बता। हम आया था इधर पक्का। अरे मार दिया ना Shooting भाई, क्यों नहीं हो रहा अच्छा बे? तूने मार दिया। तो तुझे पता नहीं चला? ओए भाई यार, बॉट बॉट। अबे यार अबे बॉट लॉबी किल फीड में देखा था मैं इसका नाम बूट बॉट लॉबी। है। रहेगा।